राम वाला बल्लाद बीजा बादा हो वाला नबुआ का बादा हो वाला रसूल बादा हो वाला रिसाला का बादा हो अम्मा बाद फौज बिल्लाह मिन शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम وَسَمَّاكُمُ الْمُسْلِمُونَ وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَمْ يَلْقِبْ الْإِسْلَامِ إِلَّا إِسْمُهُ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الكریم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اجعل لي علما وارزقني فهما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. برادران اہل سنت والجماعت, آج کے دھیان کا موضوع جیسا کہ آپ نے اشتہارات میں پڑھا, جماعت المسلمین رجسٹرڈ میڈ ان کراچی, جس کا اصل نام مسعودی فرقہ ہے, اس کے بارے میں ہے. مکے مدینے کی جماعت نہیں, کراچی کی بڑی ہوئی جماعت ہے میڈ ان کراچی, ان کے بارے میں کچھ عرض کرنا ہے. تاریخ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک بت پرستوں کی عادت تھی کہ ایک بت بنایا لکڑی کا, پتھر کا, سونے کا, چاندی کا, اور اس کا نام ابراہیم رکھ دیا علیہ السلام, اس کا نام عیسیٰ علیہ السلام رکھ دیا, مریم رکھ دیا. حالانکہ اس بت کا اصل ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اہل کتاب جو اپنے آپ کو کہلاتے ہیں, ان کا طریقہ یہ تھا کہ ایک کتاب خود لکھی, اس کا نام تورات رکھ لیا, ایک کتاب خود بیٹھ کر لکھ لی, اس کا نام زبور رکھ لیا, اس کا نام انجیل رکھ لیا. یک گون کتاب یقین اپنی کتابیں خود لکھ کر نام دوسرا رکھ لیتے ہیں, تورات زبور انجیل. آج کل یہ رسم ان کی تقلید میں چل گئی ہے, بت پرستوں اور اہل کتاب کی تقلید میں, کہ جو نیا فرقہ بنتا ہے وہ نام قرآن سے جوڑ کر رکھ لیتا ہے, حالانکہ اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. جیسے چناب نگر کا نام پہلے کاردیوی نے قرآن سے جوڑ کر ربہ رکھ لیا, اب اس ربے کا قرآن پاک کے لفظ کے ساتھ کوئی دور کا بھی تعلق نہیں. لیکن قادیانی شور یہی بجاتے تھے کہ ہمارے شہر ربہ کا قرآن میں ذکر ہے دو جگہ. چنانچہ مسعودی فرقے کا مجھے ایک آدمی کہنے لگا, پھر لگا کہ مسلمین کا لفظ تو قرآن میں ہے, ہماری جماعت فرقے کا نام جماعت کا نام, اور اہل سنت قرآن میں نہیں. میرے کہا قادیانیوں کے شہر کا نام قرآن میں ہے, اور آپ کے شہر جہاں آپ کا فرقہ بنا کراتی وہ قرآن میں نہیں ہے. ربا تو قرآن میں ہے, تو جلدی سے کہتا ہے اس ربے سے وہ ربا مراد ہے. میں نے کبھی سوچ رہی ہوں تو کیوں مراد ہے یہاں. تو آج کا طریقہ یہ ہے, بہت سے لوگ یہ فرق نہیں سمجھتے کیونکہ مسعود دو ہوئے ہیں. آج کل نام بھی الٹا رکھتے ہیں نا, جو شکی ہے اس کو مسعود رکھ لے بنا لیتے ہیں. جیسے مرزا محمود کے بارے میں تعلق کی نظر ہے نا, تو جو مضبوط ہوتا ہے اس کا نام محمود رکھ لیتے ہیں. اسی طرح اس کا ایک مسعود دین ہے تیماری والا, اس نے ایک فرقہ نیا بنایا, اس نے اس کا نام رکھا قرآن سے لے کر ہند بولا. یہ جس فرقے کا آج ذکر ہے, یہ نارم آباد میں رہتا تھا, ناتھ نارم آباد میں, اب تو دونوں مر گئے ہیں. اس کا نام مسعود الدین تھا, ڈاکٹر مسعود الدین یا کیپٹن مسعود الدین لکھتے تھے. اس کے فرقے کا نام ہے ہند بولا, جو اب چار فرقوں میں بن چکا ہے. اور اس کا جو فرقہ ہے یہ مسعود احمد ہے, اس نے بھی قرآن سے دیکھ کر نام رکھ لیا مسلمین, جماعت المسلمین. حالانکہ جماعت المسلمین کا لفظ قرآن میں نہیں ہے, وہاں تو صرف مسلمین کا لفظ ہے. تو جس طرح اس ربے کا کوئی تعلق نہیں,
जिस कातरी में हदीस आपने पढ़ी अल्लाह के पास पैगंबर की पेश गई थी कि ऐसा दौर भी आएगा कि लोग अपना नाम मुस्लिम ही रखेंगे लेकिन नाम के सिवा इस्लाम की कोई चीज उनके पास नहीं होगी। तो ये वही फिरका है जिसके बारे में रसूल ने पेश भी फरमाई थी कि इस्लाम के नाम के सिवा मुस्लिम के नाम के सिवा इस्लाम की कोई चीज उनके पास नहीं होगी। ये मसूद अमन पहले बरेली था, असल में ये चक लागा रावलपिंडी से पहले स्टेशन आता है वहां का रहने वाला है। तो बेचारा रोगी की तलाश में कराची गया, वहां कलंक लग गया कहीं गैर मुकर्द देखते हैं कि कोई बाहर से आदमी है उसको रहस दे ली जाए ताकि सर को नुकसान हो जाए। तो गुरबा आले हदीस वाले ने इसे अपने मदरसे में रहने के लिए कमरा दे दिया। इस वजह से फिर ये गैर मुकर्रद बन गया, गुरबा आले हदीस में चला गया। अगरचे लिखते क्या तो यही है कि बड़ी तहकीक के बाद अब आला हदीस बने लेकिन तहकीक वो कमरा था करने के लिए बेचारे। उसके बाद एक आदमी था माँ के साथ थे नवाब मुहिद्दीन उसका नाम था, उसके कहीं रिश्तेदार वहां करीब रहते थे। वो हजरत लाहौरी रहमतुल्लाह का गरीब था नवाब मुहिद्दीन। वो अपने रिश्तेदारों को मिलने गया तो सिर्फ दो ब्यालियां गैर मुकल हजर को बड़ा जोर से कल संबंधित करने का गए, इसलिए उसको भी जोश था। उससे बातचीत शुरू की, अहादीस वगैरह पेश की, खबर किताबें शुरू हुई। वो नवाब मुहिद्दीन जो था टीचर था स्कूल का, वो दो तीन साल खबर किताबें करता रहा, उसके बाद गैर मुकल्लम हो गया। इसने फिर उस किताब को शाया किया, उसका नाम रखा तलाश हक। उस वक्त भी अपने आप को अहल हदीस लिखता था। जब वो किताब छपी अब देखे वाला आपको ही पता चला कि भाई यहाँ कोई आदमी आता है कि कोई और आदमी इसे गले कर गया कि जो तो इतराज दोनों मुख्तार पर करता है वो तो वैसे गलत है लेकिन नजर बरार में ऐसी बातें जरूर है। चुनाचे नवाब मुहिद्दीन को जिसने खतूत लिखे तलाशी हक में ये हवाला भी लिखा कि हनफी फिका में लिखा है दोनों मुख्तार ने कि इमाम उसको बनाना चाहिए जिसका आला तनासुब लंबा हो। बिल्कुल यही अल्फाज लिखे। मैंने बुधवार की ओर से एक लड़का भेजा, उसे जाकर पूछा कि ये आपकी हम किताबें पढ़ते हैं, बड़ा फायदा हो रहा है, बड़े बड़े मारे पर लोग इसमें होते हैं, लेकिन ये एक लड़की को मैंने दिखाया था, उसने कहा कि ये हवाला गले मुख्तार में नहीं। उसने दूसरी जगह खुद ही लिखा है कि अरबी में आला तनासुब को जकर कहते हैं। तो देखिए आपने खुद लिखा है कि इसकी अरबी ये है तो आप दर्र मुख्तार में मुझे ये लफ्ज दिखा दे। तो उसे कहता है कि पहले ये कसम खा के तू अमीर के पास से तो नहीं आया। शिखा जी मैं तो तहकीक में चल रहा हूँ, सब के पास जाता हूँ। शिखा तो ये तुझे अमीर ने भेजा है लेकिन इस वक्त मौली साहब नहीं है, वो आएंगे तो आपको गले मुख्तार का हवाला दिखाएंगे, एक घंटा आप सब्र करें। ठीक अब दूसरी बात तो मैंने लगा लिया कि मुस्लिम नाम जो है ये जो कुरान हदीस में मिलता है अहले सुन्नत नाम से मिलता नहीं, और तुमने मुस्लिम नाम छोड़कर अपना नाम अहले सुन्नत वाल जमात पर हरजी भी रख लिया है। तो खाली ये तो कभी किसी ने कहा कि हमने मुस्लिम नाम छोड़ दिया, ये तो झूठा बोलते। हम काफरों के मुकाबले में मुस्लिम है, हमें तो ईसाई पूछेगा आप कौन करेंगे मुस्लिम, हिंदू पूछेगा हम मुसलमान, ईसाई पूछेगा हिंदू पूछेगा मुसलमान। लेकिन जब दायरा इस्लाम में आ जाएंगे तो फिर एक दूसरा इस्लाम होता है सुन्नत और बिदअत का, फिर हम अपने आप को अहले सुन्नत कहेंगे और दूसरे फिर कोई गर्दिया है कदरिया है उनको अहले बिदअत कहते हैं। तो अहले सुन्नत नाम काफरों के मुकाबले में नहीं है, अहले बिदअत के मुकाबले में। फिर जहां इज्तिहादी इख्तिलाफ आ जाएगा तो फिर हम अपने आप को हनफी कहते हैं, हनफी का मुकाबला शाफी के साथ है, दही पाक के साथ नहीं है। तो उसने विशाल समझाई, देखिए आप हज के लिए अगर जाए
तो वहाँ मक्के वाले आपको पूछे कि आप कहाँ रहते हैं, आप कहेंगे पाकिस्तानी, तो पाकिस्तानी है, तो वो मुतमिन हो जाएगा कि ये आदमी पाकिस्तानी है। आप वापस आ गए कराची में, किसी ने पूछा कि आप कहाँ रहते हैं, आप कहते हैं पाकिस्तान में, तो वो लोग हंसे, देखे ये बेवकूफ है, इसका दिमाग हाजिर है कि पाकिस्तान में सारे रहते हैं। फिर आप कहेंगे मैं सुल्तान सिंह में रहता हूँ, तो जब आपने सुल्तान सिंह का नाम लिया तो पाकिस्तान का आपने इनकार कर लिया ना, कहता नहीं, तो कहता फिर हमारे बारे में आपको झूठ बोलते कि आपने मुसलमान छोड़ दिया, तो मुसलमान नहीं छोड़ा, लेकिन मुस्लिम का नाम हम उसी तरह इस्तेमाल करते हैं जिस तरह कुरान इस्तेमाल करता है। उसने कुरान खोल के आज पल में होगा मार जब दुल्ला जी ने काफिर लौट आने मुस्लिम भी, तो काफिर का लफ्ज मुसलमान के मुकाबले में है। क्यों कहता है काफिर का लफ्ज भर्जी के मुकाबले में आज पढ़ के सुना कर, क्यों कहता है मुस्लिम का लफ्ज जो है ये शाफी के मुकाबले में है, भर्जी के मुकाबले में है, अहले सुन्नत के मुकाबले में है, बल्कि अहले हदीस के मुकाबले में है। तो ये मुझे दिखा जिस तरह मैंने कुरान दिखाया कि मुस्लिम का लफ्ज काफिर मुस्लिम का तकाबल है, हर्जी मुस्लिम का तकाबल कभी नहीं, सुन्नी मुस्लिम का तकाबल कभी नहीं। किसी पूछा कि आपका तारीफ क्या है, आपके वालिद साहब का नाम क्या है, उसने बताया कि हदीस में जब अल्लाह ने फरमा दिया कुल कुछ बनू आदम, आप फिर किसी और को बाप क्यों बना रहे, अब आप आदम अलैहिस्सलाम को छोड़कर और बाप बना रहे तो ये जायज है, क्योंकि तो मैंने छोड़कर नहीं बनाया ना, तो फिर हमारे बारे में क्यों वो बोलते कि आदमी छोड़कर बनाया। इतने जो मौलवी साहब आ गए जो आजकल इनका नया अमीर है अमीर सामी विश्वास, तो मौलवी साहब इसको जरा समझाएंगे हवाला को पूछता है, तो अगर कुछ मिल गया तो मुतलक पहले नाम किताब का तलाशी हक था ना, जब फिर इस पर इतराज आती है कि तुम्हारी किताबों में भी ऐसे हवाले मौजूद है जो तुम हदीस से भी दिखा सकते, लेकिन हम तो फिर भी अपने मसलों को फिका हरफी का नाम देते हैं कि अगर इसमें कोई खता हो तो उनकी के जिम्मे लगे, नबी पाक के जिम्मे न लगे, लेकिन आपकी किताबों का नाम है बेदल अबरार, ये अबरार, तो आपके अगर ये मिसाल अल्लाह के नबी के जमीन से उनके लगाए हैं और ऐसे भी हिंदा मिसाल है, उसके जवाब से ये तंग आ गया, तो इसने फिर गैर मुकल्लियत मसल कायल हदीस छोड़ दिया और फिर उनमें एक नया फिरका बना लिया जमातुल मुस्लिमीन। ये फिरका 10 साल में था, ये तो उसी की एक फिरकी बन के रहा, फिरका गुरबाल हदीस की छोटी फिरकी बन के रहा, क्योंकि गुरबाल हदीस वालों में इमामत का मसला है, उन्हें इमाम होता है, पहला इमाम अब्दुल वहाब था, दूसरा अब्दुल स्टार था, आज तक वो सलफी है, तो इसीलिए इसको भी इमामत का शौक आया, क्योंकि खरबूजे को बेहतर खरबूजा रंग पकड़ता है, ये फिर उनसे अलग हो गया और इसने अपना नाम एड हदीस की बजाय दूसरी रख लिया। अब पहले ये तकसीम थी जैसा मैंने पहले बताया था कि एड हदीस की दो किस्में हैं, एक गुरबाल हदीस एक गुमराहल हदीस, अब इसके निकलने से और किस्में बन गई मुसलमान हदीस और गैर मुसलमान हदीस, जो मुस्लिम पर ईमान लाए वो मुस्लिम है और जो उस पर ईमान न लाए वो गैर मुस्लिम है, इसलिए इसने फिर ये नया फिरका बना लिया और उसका नया नाम रखा कुरान पाक से देखकर, लेकिन कुरान पाक ने नाम ये काफिरों के मुकाबले में रखा, तो कभी भी हरफी के मुकाबले में कुरान या हदीस में मुस्लिम का लग नहीं, तो इसलिए असल कुरान के मुनकर ये लोग हैं बेचारे। हाँ उस हदीस में जिक्र आता जो मैंने आपको सुनाई मिश्कात में है कि हजरत पाक ने इरशाद फरमाया कि ऐसे लोग पैदा होंगे कि सिर्फ नाम मुस्लिम होगा और कोई दीन सुनाने वाली, तो उसके मुताबिक हजरत पाक की पेश भी वाकई पूरी होगी। अब इसमें फिर वो जो बड़ी किताब थी खुलासा कलासे हक, उसका खतरे वगैरह करके छोटा सा उसको बनाया और उसका नाम रखा कलासी हक, उसका नाम रखा खुलासा कलासे हक। अब जो कलासी हक है उसमें ही अपने आप को आल हदीस लिखता था, अब इसमें यार हदीस छोड़कर मुस्लिम लिखने लग गया, इसमें मुस्लिम का माना भी बदल दिया,
مسلم اور مومن کی تاریخ 1400 سال سے یہ چلی آ رہی تھی کہ جو ضروریات دین سب کو مانتا ہے وہ مومن ہے مسلم ہے, جو ضروریات دین میں سے کسی ایک چیز کا انکار کرے یا باطل تعریف کرے وہ کافر ہے. اس لیے مسلم کی تاریخ پلاٹا طرح سے اپنی یہ تھی کہ جو لوگ کسی امام کی تقلید نہیں کرتے وہ مسلم کہلاتے. اب یہ جو ہے نہ تو لغوی معنی ہے, کیونکہ مسلم کا لغوی معنی فرما بردار ہے اور غیر مقلد کا نہیں ہے باغی ہے تو باغی ہو, بالکل وہی ہو گیا نا کہ فرما بردار سے نکل جانے والا. نہ یہ لغوی معنی ہے نہ شرعی معنی مسلم کا یہ ہے, تو اس نے مسلم کا لفظ ہی بدل دیا. اس لیے یہ مسلم جب اپنے آپ کو کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہتا ہے کہ نہ کرو. اب غیر مقلدین یہی کہتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف قرآن حدیث مانتے ہیں, لیکن ان کو بھی یہ مسلم نہیں مانتے تو گویا ان کے ہاں اللہ کو ماننے سے آدمی مسلم نہیں ہوتا, اللہ کے رسول پر ایمان لانے سے مسلم نہیں ہوتا, قرآن کو ماننے سے آدمی مسلم نہیں ہوتا, سنت کو ماننے سے مسلم نہیں ہوتا. مسلم ہونے کے لیے مسلم آنے پر ایمان لانا ضروری ہے. سب پر ایمان رکھے جتنی ایمان جات ہے, لیکن مسعود کو نہیں ماننا تو اس کو یہ لوگ مسلم کرنے کے لیے تیار نہیں. برملا کہتے ہیں کہ سارے سنی بھی غیر مسلم ہیں, کنسی غیر مسلم ہیں, شافی غیر مسلم ہیں, مالکی غیر مسلم ہیں, حنبلی غیر مسلم ہیں. تو ایک دن اس کے ایک آدمی سے بات ہوئی, ہاں وہ میں کر رہا تھا کہ اشفاق اس کو اندر لے گیا, اس نے کہا کہ یہ جو کس نے ہمارا دیا گرو مختار کا لفظ اعلیٰ تناسب لکھا, اسی کتاب میں اس کی عربی ذکر لکھی ہے, تو آپ مجھے درد اتار کے لفظ ذکر دکھا دو. کہتے میں مجھے اندر لے گیا, اندر جا کہنے لگا کہ دیکھو یہاں آپ آ گئے تو درست رہ کے آپ چلے گئے, کیونکہ یہ حوالہ تو ملے گا نہیں اور یہ لوگ قتل کر دیتے. دیکھا پھر یہ پتہ چل گیا کہ حوالہ غلط ہے, کہتا بس آپ چلے گئے یہاں سے اور کہیں سے بات بھی نہ کریں, اور مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تم گنائی گاؤں سے امیر کے پاس سے آیا. تو اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آج یہ شرک نام شرک ہے کہ ہاں بالکل شرک ہے. کنزل الاموال میں جو لکھا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ فرماتے ہیں کہ ہم حضور پاک کے زمانہ میں اہل سنت کہلاتے ہیں, اور یوم تبیض وجوہ کی تشریح میں خود اللہ کے نبی کا فرمان میں پوچھا گیا کہ جن کے چہرے روشن ہوں گے وہ کون ہے, فرمایا ہم اہل سنت و جماعت جو رسول میں ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے مان لی نہیں فرمایا کہ اس سے مراد اہل سنت و جماعت ہے. حضرت علی بھی فرماتے ہیں کہ ہم حضرت پاک کے زمانہ میں اہل سنت کہلاتے تھے, تو کیا یہ سارے صحابہ بزرگ کے لکھ دیں گے کہ انہوں نے مسلم نام چھوڑ کر نام اہل سنت رکھ لیا اور وہ بزرگ تھے. پھر تعمیل میں بھی یہی نام تھا, تو لکھا آپ مسلم نکالیں. مسلم کے مقدمے میں لکھا ہے, میں شریف سے روایت ہے کہ پہلے سرد کی تلاش نہیں کی جاتی تھی, جب اہل بدعت پیدا ہو گئے تو پھر محدثین کا دیکھیں کہ نام لو کس سے حدیث سنیے, اگر وہ راوی اہل سنت ہوتا تو اس کی حدیث قبول کرتے. یہ صحیح مسلم شریف میں لگ صفحہ 11 بڑھ رہا ہے مودی, اور اگر اہل بدعت ہوتا تو اس کی روایت قبول نہ کرتے. ہاں پہلے زمانے میں حضرت پاک کے زمانے میں اہل سنت کی پہچان لکھی ہے کہ جو شیطان سے محبت کرتا وہ اہل سنت ہوتا, جو شیطان سے بد رکھتا وہ منافق کہلاتا. اس وقت دو جماعتیں تھیں, ایک اہل سنت اور ایک منافق. تابعین بھی پھر اہل سنت کی تعین ساتھ یہ بھی ہوئی کہ من احب ابا حنیفہ کا پاؤ گا سنی, جو امام ابو حنیفہ سے محبت رکھتا ہے وہ اس کے سنی ہونے کی پہچان ہے. وہ من ابغى حنیفہ کا بولتا گیم اور جو اس سے بول رکھتا ہے وہ بولتی ہے. یہ الخرات الحسان نے ابن حضرت مکی شادی نے یہ روایت نقل کروائی. تو کہتے آپ جو مشرق کہتے ہیں تو یہ سارے لوگ مشرق تھے, تو بس ہماری تحقیق یہ ہے کہ یہ سارے مشرق تھے غیر مشرق. اس کے بعد وہ آ گیا اور سکھا نکل جائیے. پھر جب انہیں پتا چلا کہ ادھر سے لڑکے آنے شروع ہو گئے ہیں
अब ये भी कोशिश की कि कहीं उनको लाजवाब किया जाए, एक जगह बैठ जाती। वो वहां पहुंचा तो वो बार बार कहे सिरका हड्डी, सिरका हड्डी, सिरका अल्लाह ने कहना हड्डी मतलब सिरका नहीं है। अगर तुमने सिरका हड्डी कहा तो मैं तुझे कितना वसूली करूंगा? क्यों तुम मानते हो कि गौराबाद इस सिरका है? उस सिरके से जो नई सिरकी निकलेगी वो कितनी होगी? इसलिए मैं तुम्हें कितना कहूंगा, मगर सिरके में फर्क है। मगर कहां का रास्ता, रास्ता मंजिल तक पहुंचाता है, सिरका मंजिल से काटता है। इसलिए इन लोगों में सख्त इख्तलाफ है। तो हम बदल हंटी है, हमारे बदल का ना, हमारा बड़ा हंटी बदल है, सिरका नहीं है। और आपका ये सिरका थी कि आप टंकी थे सबसे पहले। अब उन्होंने पहला सवाल ये पूछा कि कुरान और हदीस में सिरका बंदी के बारे में क्या आया है? मेरे कहा हमारे पास जो कुरान है वो अरबी में है, और ये लफ्ज सिरका अरबी है, बंदी फारसी है। तो सिरका बंदी जो है ये जैसे गंजे वर्ष, अब गांजी फारसी है, अरब अरबी है। तो मेरे कहा हमारे कुरान में तो ये लफ्ज हो सकता ही, क्योंकि इसका आधा लफ्ज फारसी का है। तो हमारे पास ऐसा कुरान भी जो आधा अरबी का हो, आधा फारसी का, और न अहादीस में, क्योंकि हमारे में भी अरबी है। इसलिए ये लफ्ज शुरू से कुरान और हदीस में मौजूद ही नहीं। आप कहां से उठा कर लाए? आप पहले ये लफ्ज दिखाए चिरका बंदी का कुरान दीजिए, फिर मैं बताऊंगा। फिर कहने लगे कि ये सब मुशरिक है, गैर मुशरिक है। बहुत अच्छा, जिनका आपकी ये नमाज की किताब जो सरात मुशरिक ने लिखी है, अब ये इबने हजर से लिए उन्होंने, ये शाफी को कले गए आपके और मुशरिक है। शैतानी से भी ली है, जो जादू शिया है, वो चिरका परस्त है, आपके और मुशरिक है। और अलबानी से लिया है, वो भी गैर निकल गए, चिरका परस्त है, आपके है। ये जितने पहले चार पांच वाक्य लिखे हैं ये सारे चिरका परस्त है। तो मेरे ख्याल गैरत किसी चीज का जहां है या नहीं। हमने पूरी तारीख है यहूद में कोई यहूदी विवाद नहीं देखा जो अपनी नमाज हिंदुओं से सीखने गया हो। उनको काफिर कहते हैं कि नमाज सीख रही है यहूदियों वाली और सीखने गया हो हिंदुओं से। कोई ऐसा ईसाई नहीं देखा जिसको उनके बड़ा बेगारत है कि मजूसियों से नमाज सीख रही गया। एक ये ऐसा बेगारत पहला है कि जिनको मुशरिक कहता है उनकी पहचान का जा, उनका पेशाब भी पीता, क्योंकि दिमाग उससे सीखता नहीं जाता। तो मेरे ख्याल दिमाग का एक मसला उस पर भी रखो जो तुमने बुजुर्गों से नहीं लिया। तो मेरे ख्याल उनको मुशरिक भी कहते हैं, हम तो इसको कहते हैं ये दिल खराबी है कि इंसान जिस देव में खाए उसमें पेशाब की करेगा। तो ये तो दिल खराबी है, ये की फर्जी बहराई नहीं है। अब दोनों जब सवाल पूछा कहते हम आपसे बात नहीं करते। आकर मुझे बताओ तो सही, दुनिया भर के काफिरों में कोई ऐसा बेगार सिरका जो अपना दीन उन लोगों से सीखता हो, अकायद भी काफिरों से सीखता हो, दिमाग भी काफिरों से सीखता, ऐसा कुछ सीखा हमें बताओ? उसके चलेगा हम आपसे बात नहीं करते, ठीक है। फिर हम लोग को चिट्ठी लेकर भी शुरू कर दी, क्योंकि आपके साथी आए थे, ये स्टाफ में आया था हमारे पास, आजकल वो अमीर है उनका शादी, इसलिए मैंने अपनी कलमियात में बानी और शादी दोनों का जिक्र किया कि बानी यू कहता है, शादी यू कहता है, इन दोनों का आपस में जानों के खिलाफ हो जाती। अब इसके भी कई टुकड़े हो चुके, इस पेपर के कई फिरकियां बन चुकी है। तो जैसा मैंने पहले भी अर्ज किया था कि आजकल बड़ा ये चिरका बंदी हो, ये चिरका बुरा, चिरका बुरा है। अच्छा तो हम पूछते हैं इसका राज क्या है कि हमने एक नई चिरकी बनाई है तो देश में आ गया। तो सर जब चिरका बंदी बड़ी है तो हमने इस बुराई को आगे बढ़ाया क्यों? आगे अगर बहत्तर चेतन देखिए अतर क्यों किया, अतर देश में अतर क्यों किए? जब ये बुरे है तो इसको तुमने आगे क्यों बढ़ाया? तो इसलिए इसने ये रजिस्टर कराई जमात उल मुस्लिमीन,
और ये बेगम कराची है। मैंने उन्हें कहा कि आप अपने अमीर का नाम इमाम का वसूल पूरे कुरान में निकाल दे, कर रहे पूरी हदीस में निकाल दी कि एक फिरका कराची में बनेगा जिसका अमीर इमाम वसूल होगा, वो सब मुसलमानों को काफिर करेगा और उसका निकट ही कुरान में है। यह हदीस काफी है, बाकी सिर्फ लफ्ज का वहां आ जाना तो वो तो मैंने बताया कि रबे का रंग नहीं बनेगा। हर आदमी ऐसा करता है। वो एक जमाने में एक गांव में टीचर रहा, वहां मौलवी साहब देखे इमाम बसर, एक चक्कर ऐसा देखा जो इमाम बसर उसे से गाड़ी बनवाते थे और नमाज भी पढ़ते थे इमाम से। इमाम सिर्फ इतनी चीज के सुबह शाम रहती है, कभी कर लेते जो खड़ी होगी खातिर बाकी हो रहे जाते जाते, और या खोती रखी थी चार चार बसों के लिए ले आते जाकर ईद बढ़ा देते चल रहा था। जो जब गया तो नमाज का वक्त हुआ तो बस में गया, एक आदमी बैठा बूढ़ा आंखों का गंगल पति सर बन गई उसने। मैंने इधर उधर देखा कि वक्त हो गया तो मतलब ये ऐसा आया नहीं, मैंने जानकर शुरू कर दी। अब अजीब लतीफा ये बना कि मैं अजान कर रही हूँ, वो बूढ़ा चीख को चीख से मार मार कर रो रहा है। क्या हो गया? जब मैंने अजान खत्म की तो उसने कहा कि माता बात सुनो, कहता है कि हम तो सुनते थे कि हम अजान सुने बगैर ही मरेंगे, तू कहां से आया? फिर तो मैं यहाँ मास्टर लगाऊंगा, तो फिर अजान हुआ करिए हमारी मस्जिद में इंशाल्लाह हुआ करेंगे। बड़ा रो रहा था बेचारा। इमाम मस्जिद नहीं है, इमाम मस्जिद तीन भाई है, एक ईसाइयों का है, वो तो उनको उनके घर में जाकर खत्म देकर खुश काटा ले आता है पकी रोटी देता, और एक पीर बना वो दान वगैरह करता है, और एक मौलवी है वो रिपोर्ट भी करता है लेकिन दिमाग नहीं करते, वो तो मौलवी के लिए है कि बस मौलवी थे। अब असल की रान हुई मरती हुई ईशा को मौलवी साहब को छोट कर गया कि मस्जिद में अजान शुरू हो गई। अजान आपने दी थी मेरे काम, इमाम नहीं कराई मेरे काम, इमाम मस्जिद मैं हूँ मेरा सर्जो खुदी सारी बुला आदमी है, सात पांच सात आदमी, क्योंकि मौलवी साहब ने डांग खड़ी थी, ये कोई मुकाबला नहीं कर सकता बना दी बड़े आलम। मुझे कम लगे कि आप मुझे अंग्रेजी पढ़ा दिया करें, मैं चीजों का नाम भी पढ़ना था मुझसे अभी पढ़ लिया। मैं खुश हुआ कि चलो कुछ अरबी वाला बन गया, चलो आगे चलता रहो कुछ, वो भाई इसको अरबी बहुत आती है। एक सरसाला का था अरबी का मेरे पास, मैंने उसके सामने रख लिया। उसमें बारिश की बैसी का जो तरह कभी बारिश होती है, अब वो बेचारा आठ घंटा देखता रहा उसको, और कहने का कि किताबत भी गलती है कदीर कर जो है वो तेरे से लिखा जाता है, इसलिए तेरे से लिख लिया। अब मैं तो समझ जी वो जो साथी थे माशा जिंदाबाद जिंदाबाद, इसको हजरत ने गलती पकड़ ली, बहुत ये मुझे इनका बहुत ज्यादा। अब मैं था भी बहुत तो देखो ये है कि आपसे अरबी नहीं पढ़ता, अंग्रेजी पढ़ा दूंगा लेकिन तीन सौ लूंगा, मैं कारोबारी आदमी हूँ, आप किसी भी फिर लेंगे मेरे का दो चीज होगी, फिर तो गाड़ी रखनी पड़ेगी, एक दिमाग करनी पड़ेगी, कितने भी पैसे ले लिया कर मेरे लिए तो मैं तनखा लेता हूँ। अब पांच सात दिन हुए तो ईशा के बाद आ गया, तंग से भी बिगड़ा सर से भी बिगड़ा, बड़ा परेशान दो आदमी साथ, वही सब आपके पास बिस्कुट है वो सात लोग बैठा ना कहीं देख गया जिनका है कि वो एक आया हुआ तीन है वो तो आगे है, जब उसे निकाल के दिखाई कहते हैं ये तो बहुत आगे है, और इसने दूसरा फसला था बताया था, तो मैं वहां का नहीं मेरे कहने सब लोग चाहे गए तो दूध होता है क्या जिसका हाथ ले गया जिससे, और जाकर उसने दो सौ रुपए का नोट रखा, ये सौ रुपए की मिठाई है दुकान है सब से देख कर जिंदाबाद के डरे लग गए। सुबह फिर आया कह रात मेरे मुहावरा जीत लिया। लेकिन अब मसला ये है, वो कहता है कि शिया का लफ्ज कुरान में है और सुन्नी का नहीं,
इसका ये सवाल ठीक है कि किसका क्या जवाब है, लिखा वो किस लिए है मुझे मुझे समझा दे जरा। देखो ना ये है शिया का लफ्ज, अल्लाह ताला सारे काफिरों को दो जगह इकट्ठा कर देगी, हवाला जहन्नम और जिस्निया फिर जो भी खड़े रहे बाहर ईसाई भी खड़े सबसे पहले शिवियों को फेंकूंगी दो जगह। चंद्र कुमारी सर ये तो आपने अजीब बात बता रही है, उसने तो हर साल नजर आ गया। कहेगा ये देख कहता तो शिया का लड़ाई कुरान भी है था, तो वो सबसे पहले दो जगह भाई को केवल से निकाले दोनों से निकाले। मतलब ये है कि जो पीर जो है तोबा की तो बहरीदा इसके हो गया होगा। तो इस पर लतीफा जी का सुनाना कि वो भी कहते हैं हमारे नाई पर हमने है यहां भी कि नाम देख लेता है तो ये तो खेती अंदर ही रहना वहां से देख का नाम रख लेते हैं, हालांकि उसके साथ उनका कोई कर्म नहीं और दीन इन लोगों के पास होता नहीं। तो पहली बात तो इनसे आप यही करें ना, आप पूछे कि हल्सिया क्या है, वो कम क्या है, मुशरिक है शाफी क्या है, मुशरिक है मौलवी क्या है, मुशरिक अमली क्या है, मुशरिक। अच्छा भी हमें नमाज सिखा दो जो तुम किसी मुशरक की किताब का हवाला बोलो, देखो लड़ना तो है नहीं गाड़ी जोड़ी नहीं, हम वो किसी का नाम नहीं दे सकता। कोई ईसाई ये नहीं कहता कि हमारी तौरात जो है वो यहूदियों के लिए उनके जरिए पहुंची, हमें हिंदुओं के जरिए तो जिन किताब दो किताबें मुशरिकों के लिए उनको बुरी है उन किताबों का हवाला देने का इनको कोई हक ही नहीं, न हम जिनको मुशरिक कहते हैं उनका हवाला देंगे ना आप देंगे, इसी बात पर ये बेचारे मार जाते। अब बात असल में ये है जो सारे फिरकों के बारे में है, फिर पूछते हैं जी फिर हक का मेयार क्या है, हक की पहचान क्या है। तो हक की पहचान और मेयार मैंने पहले ही बताया है कि हम अल्लाह के पैगंबर को बर्दात ही शबाशक से ही मासूम मानते हैं कि वो मासूम है, आज के बाद क्यामत तक कोई मासूम नहीं, कोई शख्सियत नहीं, तो इसलिए हम उसको क्यों बिहार बुले किसी जजीर को। हाँ जमात और इजमा मासूम है, पर मैं मेरी उम्मत का इजमा कभी गलती पा रहा हूं नहीं हो सकता, ये दुनिया है जमात है, जमात पर अल्लाह ताला की रहमत और बरकत का हाथ है। इसलिए जब शेखों का जिक्र फरमाया हजरत ने कि 72 फिरके बने गए, जब पूछा गया कि निजात पाने वाले कौन होंगे, फरमाया भैया जमात है, फरमाया मा अना अलावा असहाबी, तो पता चला कि जमात से मुराद सहाबा कौन की जमात है, कराची की बनी हुई जमात नहीं, फैसलाबाद की बनी हुई जमात है बनी, और किसी जगह की बनी हुई जमात मुराद गई, यही जमात बिहारे हक है। लेकिन अगली बात समझे, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि सहाबा कराम की ही जमात बिहारे हक है, लेकिन सहाबा की जिंदगी का अक्सर रवाना जो है मैदान जिहाद में गुजर गया, इसलिए उन्होंने अपने मशरक को मुरतब नहीं किया। हम ये जो कुरान पढ़ते हैं ये नबी वाला है ना, सहाबा के जरिए मिला ना, लेकिन मुरतब बाद के कार्यों ने किया सहाबा के लेकर। अब अल्लाह के बंदे का कुरान पढ़ना हो, नबी वाला कुरान पढ़ना हो, सहाबा वाला कुरान पढ़ना हो, तो एक ही तरीका है कि सात कार्यों की ग्रांत पर पढ़ा जाएगा, और कोई तरीका है नहीं। हम कारी आदम की किरात हो, कारी हमजा की किरात हो, जितनी भी किराते हैं यही खुदा का कुरान है, नबी वाला कुरान है, यही सहाबा वाला कुरान है। हम सहाबा का नाम के वो भी दे कि फिर सहाबा से कोई ऐसी किराक मुतवाकर पेश नहीं करता ना, नहीं वो मुतवाकर नहीं है जो कारी साधारण के लिए हम तक आई, इसलिए ये लोग तो सहाबा को नहीं बोलते, जो सहाबा को नहीं मानता वो कुरान को मान सकता है, सुन्नत को मान सकता है। जिला मुजफ्फर का जो फोन कर रही एक जगह है बड़ी महबूब साहब है, वहां मेरे बताने लगे कि वहां जलसा रखा गया मुकदमा और हड्डी वालियों का भी नाम लिखा ताकि इनके ऐसे हड्डी लोग आए जो सुनने के लिए,
दवा खाते होंगे जो सूरत कार्य करेंगे और फिर हम अपने भी इंजेक्शन भी लगाएंगे। पांच से हर चीज का नाम था मेरा गांव नहीं था बोलो उनका तेरा बेचारे क्यों रख लेते सर मैं खुद चला गया जाता फिर मुझे पहले ये चीज जैसे यार आप चले मुझे बढ़ाए लेते मेरे इधर खड़े खड़े रहे कितना सही रहता आपका जलसा बोली हमने तो कहा था कि दवा लिखो मरी साहब का वो असल में जो लिखो नहीं जाता इस तरह कर भूल जाते दवा तो चलो आप आ गए हैं आप तकरीर कर लेते लेकिन पहले काम ले बहुत अच्छा वो खड़ा हो गया उसने कहा भी देखो जो शहादा का ईमान नहीं रखता वो कुरान को मानने वाला नहीं है न सुनकर हदीस को बोल सकता है क्योंकि कुरान भी शहादा के जरिए मिला है और सुनत भी शहादा के जरिए मिली है क्योंकि ठीक है तो ठीक है तो आप यहाँ क्या करने आए सुल्तान नहीं कर बैठा देखो दो तो मैं बात कहता हूँ या इनसे अभी लिखवा कर दो जितने मौजूद बैठे है कि हम शहादा को बोलते और ये कभी लक्षा नहीं देंगे तो फिर आपको यकीन हो जाएगा साहबा को नहीं मानते तो जो साहबा को नहीं मानते वो कुरान को कैसे कुरान पर अपना ईमान साबित कर नहीं सकता वो सुनत पर अपना ईमान साबित कर ही नहीं सकता और वो पढ़ के उठो नहीं कहेंगे लिख दो यहाँ क्या साहबा को मैंने हम नहीं कर वो सारे लोगों के गाने लेकर चलेगा फिर साहबा को भूल करेंगे अब उसने इतनी बात करी फिर मुझे बता देगा कि मैं ये जगह गया तो ये कह रहे कि लोग अखबार ने लिखा है कि सुना सुना सहाबी फकीर नहीं थी मेरे कहने के लिए तो लिखा वो तो कुरान भी कहा है कि बाल फोका हाथ बाल नहीं थी लेकिन आप ये सहाबा के मुड़कर है वो जो राजवीय थे ये पांच चार सहाबा को बचा लेते हैं ये 20 तारीख में सबको भेज दी जाती है एक को भी नहीं जाते एक नाम बताओ मुझे एक लोग जो सहाबा में आठ पर के चला जाता हो एक लाख रुपया 30 आदमी में इनाम दूंगा वरना कल सब कहो कि ये सहाबा के बुरी करूंगा सहाबा के बुरी करूंगा चले इस तरह ये जो मसूदी सुलता है ये सहाबा को नहीं मानता तो कुरान का नाम ले रही इनके लिए जाएगी सहाबा से हमें कुरान नहीं रहना हदीस में हमें सहाबा से मिली है तो जब ये सहाबा को मानते नहीं तो इनको कुरान और हदीस का नाम लेने का हक क्या तो जिस तरह खुदा का कुरान सात कार्यों के जरिए सहाबा वाला कुरान उम्मत को मिला है जिस इलाके में वो किरा फैल गई सारे उसी पर तलावत कर रहे इसी तरह अल्लाह के नबी की सुन्नत और सहाबा का मसलक चार इमामों के जरिए उम्मत में फैला अब जिस इलाके में जिस इमाम का मसलक पहुंचा सुन्नत लेकर उसी इमाम की ताबेदारी में अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल होगा और सहाबा कराम के तरीके पर अमल होगा क्योंकि सहाबा ने कोई मरतब नहीं करवाया हाँ अगर सहाबा का मरतब करता तो किया वो मुकम्मल चुका ला दे हम छोड़ देंगे इनकी वो बढ़ लेंगे लेकिन सारी उम्मत का इत्तेफाक है कि जिस तरह सातों कार्यों ने सहाबा वाला कुरानी मरतब किया है इस तरह चारों इमामों ने सहाबा वाला मसलक की ग्रहण यह है तो जमात को हम मानते हैं लेकिन जमात से मुराद सहाबा की जमात और उनके मसलक की तदवीर अब कराची में बेहतर करने की जरूरत नहीं है अब लालकाने में बेहतर करने की जरूरत नहीं है शहर सभा भी बेहतर करने की जरूरत नहीं है सिखों के शहर हमारे शहर में या रोपड़ में बेहतर करने की जरूरत नहीं है उनकी तदवीर आजमा के लिए शुरू इस्लाम की होगी और आज तक पूरे तवातर के साथ उम्मत में मौजूद है अगली तवातर भी है और दस तब्दील कर दी जिसको तवातर हासिल है तो अब 72 फिरकों में 73वां फिरका जो जमात है वल जमात तो अल्लाह के नबी की जमात से सहाबा की जमात बुरा गई इसलिए आज जब सवाल पैदा होता है क्योंकि बिहार यहाँ कौन है तो सारे किसी शशी का नाम लेते हैं कोई मसूदुद्दीन का कोई मसूद अहमद का कोई मदूदी का कोई किसी का कोई तारुल कादरी का कोई इसरार का लेकिन हम आज वक्त के लोगों की कब्र पाबंद है ही नहीं
हमें सहाबा की जमात वाला मतलब पहुंचा हुआ है और तवातर के साथ संतों के साथ नहीं करावी तलाश करने पड़े। इसलिए हम कहते हैं कि बिहारिया बिहारी हक सहाबा की जमात था। ये इसलिए वादे कर रहा हूँ कि बात का जो धोखा देते हैं ये हमारी भी एक जमात है, आपकी भी जमात है। इस जमाने की कोई जमात याद रखो बिहारी हक नहीं है। इस जमाने में जो भी जमात बने अलग अलग बन सकती है कि तकसीरकार के तौर पर कि एक फिक्र पर काम कर रहे हैं जमात, एक हदीस पर काम कर रही है, एक तहरीक के मैदान में है, वो जिहाद के मैदान में है, तो तकसीरकार से होता है। तो जो काम दुरुस्त है उनके लिए भी अलग अलग जमातें काम कर सकती है, ये कोई बात नहीं। जो गलत है उनके लिए अलग अलग जमातें होती है। तो गलत काम करने वाले को गलत कहा जाएगा, सही काम करने वालों को सही कहा जाएगा। तो इसलिए तकसीमी कार के तौर पर बन सकता है, लेकिन असल निजात या कबूलियत जिनका तल्लुक सहाबा के साथ करें। और सहाबा के साथ भी याद रखो ताल्लुक किस तरह कायम हो, तवातर के साथ, ये सब याद रख लें, खबर वाहक के साथ नहीं। अब ये कुरान का ताल्लुक सहाबा के साथ है या नहीं, तवातर के साथ है, लेकिन कोई इस कुरान को छोड़कर कि तलाश करे शब्दों से फला आयत मिली है, सूरत की फला आयत मिली है, तो वो सारा कुरान सहाबा का दे सकता है, तो इसको जितवाकर साथ कर सकता है, वैसा जही होता है सही में बदल सकता है। तो एक आयत भी साबित नहीं हो सकेगी सहाबा से। किसी तरीके से बीमार या जो बतवाकर हमारे अमाल है वो सहाबा से आज तक तवाकर के साथ चले आ रहे। इसलिए सही जमात जो है उसकी दो बड़ी पहचाने हैं, ये तो ये कि उसका ताल्लुक सहाबा के साथ तवातर का हो। दूसरा हजरत ने फरमाया कि हक जमात हमेशा रहेगी, जो मुसलसल बिना इंकता चली आ रही है जमात। और जो ये गुमराह कहते हैं ये सदी में एक फिरका बना के खत्म हो गया, ऐसी विद्या बन गया, अगली सदी में विद्या बन गया, अगली सदी में विद्या बन गया। गुमराही आके मुसलसल अभी है लेकिन दिल इनकता, वो सिरका खत्म हो गया, दूसरा इसमें उनसे बन गया, चार और को गुमराह ही गया, तीसरा बन गया, चौथा बन गया। तो जैसे कुरान पाक ने हक पर बातल की मिसाल दी है ना, कि बातल की मिसाल जाती है उसकी बड़ी तेज आकर बच जाती है, लेकिन हक पानी की मिसाल है, ये हमेशा टाइम रहता है। तो जो जमात शुरू से आ रही है उसका ताल्लुक पीछे तवातर के साथ सहाबा के साथ, और उसका इंकता कभी भी नहीं हुआ, वो बरहक जमात है, बिहारी हक सहाबा है और कोई जमात बिहारी हक नहीं। इसलिए हम जमात को मानते हैं। पहले मैंने एक दर्शन में वजाहत की थी कि उसके बाद भी अगर कोई इंकलाब होगा तो जमात को देखा जाएगा। अगर जिस पर किसी हदीस के बारे में किसी मुहदीस से कोई गलती गलती हुई है तो जमात मुहदीसी फैसला करेगी लकमा देगी कि ये गलती है या नहीं, उस फर्ज से गलती हो सकती है, लेकिन पूरी जमात मुहदीसी की किसी हदीस के बारे में गलती नहीं कर सकती। इसलिए हम ये मानते हैं कि ये गैर मासूम अज़राज से गलती हो सकती है, लेकिन पूरे दावे से ये भी कहते हैं कि गलती चल नहीं सकती। जैसे कारी साहब तरावी पढ़ा रहे हैं तो भूल जाते हैं, गलत कर लेते हैं, लेकिन लुकमा देने वाला गलत चल नहीं जाता। इसी तरह तारीख के बारे में इतलाब है तो मुहद्दिसीन की जमात जो होगी उसको देखा जाएगा, किसी एक आध मजहब की लाइस को नहीं लिया जाएगा। यही आज हमने किताब लिखी है तारीख से कुछ लेने हैं तो न मुझे प्यार है इंतखाब करने का, न आज के किसी ऐसे आदमी को, पहले से जो जमात है उसी पर जमात भी चली आ रही है, उन्होंने जिसको इंतखाब करके कबूल किया है उसको कबूल करेगी, और जिसको रद्द किया उसका रद्द कर देगी। तो शख्सियात पर यह निर्धार भी नहीं है, यहाँ तो सारा बिहारे हक में गैर जमात। एक दफा फिर उनसे बात हुई, कहने लगे जी देखो हमारा बातें जो है हम ये कहते हैं कि सिर्फ कुरान हदीस से पूरा दीन बन और राय का दीन में कोई दखल नहीं, राय का दीन में कोई दखल नहीं, बिरखा जो दखल दे कहते काफिर मुशरिक। सोचा कि अब कोई किताब मसूद की उठा दे जिसमें मसूद की राय का दखल न हो, कोई किताब सरादर मुस्लिम उठा ले,
बिन हाजिर बिखर भी खा ले, ये दूसरी इकाई को सामान मुसलिन खा ले, कभी भी शाम ले ले, कोई भी एक किताब मुझे आकर भी उठा के दे कि इसके राय का दखल है या नहीं। यदि हम बिल्कुल हमारी मानते, ये किसी उम्मीद की राय नहीं मानते, तो लिखा देखो इसी में इख्तलाफ है। आप इस बात को बड़े फख्र से ग्रहण कर रहे हैं और मैं इस झूठ के बारे में सब रंग सवाल किया करता हूँ कि ये झूठ इतना बड़ा झूठ है जो आज तक शैतान पर भी नसीब नहीं हुआ और आइंदा दज्जाल पर भी नसीब नहीं होगा। बड़े बड़े कहते भी लिखा मैं बार बार कह रही कि सिर्फ एक किताब उठाए मसूद जिसमें मसूद की राय का दखल हो। सनातन मुस्लिम के यही उठाए जिस पर से बड़ा फखर है। मेरे साथ जिन हदीसों को सही कहा है तो अल्लाह रसूल ने सही कहा है या किसी उम्मती से लिया इसने? शांत जिब्रील हज़रत ने सही कहा और अल-बानी ने सही कहा कि ये खुदा है आपके या रसूल है अल-बानी जिब्रील हज़रत? शैतानी खुदा है या रसूल है आपके यहाँ? तो कितना बड़ा जूता आदमी है कहता है उम्मती की बात नहीं मानता, लेकिन हदीस में पहली बहस आती है कि ये साबित है या नहीं, सही है या गरीब है, नहीं या गरीब है। एक हदीस से निकाले जिसके बाद में इसे साबित किया हो कि अल्लाह का ये कहा है कि ये हदीस सही है लिख लो, या फिर रसूल ने कहा कि ये हदीस सही है लिख लो। तो मेरे ख्याल ये उनकी नहीं है, कुछ और ऐसा पानी है, इब्न हजर है, अल-बानी है, खरोश देखा तो तुम कितना बड़ा झूठ ज्यादा गरीब होते। हाँ तो उन्नति की राय दखल की या नहीं, कैसे कहते तुम राह नहीं बोल रहे? लिखा कि ये चीज फल रहा है वो सुन लेता कुरान हदीस में ये अकाउंट नहीं आते, सिर्फ इतना था घर बार में हाथ धोए कोई कमाई बाहर में बन रहा चेहरा अनुभव गया ये सारा कुछ आ गया। अब ये तस्वीर कि ये पढ़ रहा है ये सुन रहा है ये मुस्ताद है, ये यकीन उन्नति लगी है ताकि बात मुदम्मन हो जाए, वादे हो जाए कि किस चीज के रहने से दिमाग टूट जाएगी, किस चीज के बोलने से सजा साहब लागू होगा, किस चीज के बोलने से नमाज हो जाएगी, इसकी हमें जरूरत नमाज में पड़ती है नहीं, इसलिए इस दरजात को अलग नीचा दीद किया। अब ये भी लिखता है कि रफा जिन फर्द है वो फर्ज क्या कहना रफा जिन, ये फर्ज का हुक्म कुरान इसमें नहीं, ये इसकी अपनी राय है। अब उधर झूठ बोल रहा हो कि हम किसी की राय नहीं बोलते, राय कुबर है, राय शेख है और बिस्मिल्लाह राय से हो रही है, हदीस की सेहत में भी रहे उसके हुक्म में भी रहे क्योंकि फर्ज है या बाजू भाई या सुने। इनका मौलाना रूमना की लतीफा लिखा है कि एक ऊंट गड्ढे मटी में बैठा और सारी गंदी ग्रांड दूसर लगी हुई सारे शहर की मक्खी उस पर बैठी आ रहा है शहर की तरफ, आगे से दूसरा ऊंट मिला कि कहां से आए हो कि आगे जम जम से गुसल करके आए सीखा शक भी डले जा रहा है। तो मैंने कहा जिस तरह तुम गलाजत कहते हो शिरक कहते हो शिरक में तुम डूबे हुए हो, फिर मैंने कहा इसलिए ये हदीस ने करती रफा योग करने की उसी ने कहीं भी न करने की भी थी, तो ये अल्लाह ने हो दिया था कि ये लिखना घूमने लिखना, ये अल्लाह के रसूल ने से कहा था कि ये लिखना घोर में लिखना, या इस इंतखाब में से अपनी राय को दखल दिया है? अगर अल्लाह रसूल का फरमान है तो दिखा दो कि ऊंची रावी की अभी जिसका रावी अराबिन साले शिया है वो भी लिख लेना और आहिस्ता आदि की अभी जिसका रावी सुबह सारी छुट्टी है दोनों लिख लो, जिनका इसने राय का इस्तेमाल किया है या नहीं किया। अब बोले देखा तुमको तुम्हारे ऊपर भी रहा है पीछे भी रहा है दाएं भी रहा है बाएं भी रहा है आगे भी रहा है पीछे भी रहा है तुम रहा है रहा काम, लेकिन बात यह है बात अब रह गई सिर्फ सच और झूठ की। हम यहाँ राय मानते हैं वहां हम कहते हैं कि नहीं हम मानते हैं, तुम इसको कुबर भी कहते हो लेकिन सारा दफ्तर खान कुबर शेर से भरा हुआ है, एक दिवाया भी ऐसा नहीं जो तुम्हारे गुरु में जा रहा हो जिसमें कुबर शेर राय का दखल दो। तो गुरु खा हम जो झूठ पसंद करते हैं वो झूठ की तरफ जाते हैं, जो सच की तरफ आती
फिर मैंने कहा कि कुरान में तस्वीर में गहर होती है या नहीं, खबरत हो गया दुर्गा बोलो तो सही कि नहीं जी सही होती है उसका गिरजन सूरत में सही है, कैसा गिर रहा है। बोले था ये कुरान का नाम देता है लेकिन तस्वीर गिर रहा है अपनी राय से करता है तो उसमें भी राय का दखल दे रहा है कभी दे रहा है। हदीस का नाम देता है तस्वीर अपनी राय से करता है। हाँ फर्क ये है शहादा आईना अरबा अगर कुरान की तस्वीर करे तो ये कहते हैं ये अबू हनीफा की जाती राय है, हालांकि वो कुरान से मजा बता रहे हम क्या से किताब शुरू में छुने और मसला निकाल का सामने रख रहे हैं, कोई मसला डालकर बयान नहीं कर रहे। लेकिन जो ये अपनी राय से तस्वीर करते हैं ये अपने आप को अन खुदा समझता है, ये कहता है ये अल्लाह का फरमान है मेरा नहीं है। इसलिए कहता कि इमाम लोगों ने फरमा सुन दे के खिताब कर सकते हैं, कहीं अपने वाले ने लिखा तो मैं भी खिताब कर सकता हूँ, क्योंकि ये अपना जो कुछ लिखता है तस्वीर में रह उसको एन खुदा की तस्वीर करता है। अब लिखा था जी शहादा से तस्वीर करते हैं अल्लाह के नबी करते हैं उसको जही का किताब लेते हैं, ये ही उनकी राय है। तो मेरे ख्याल राय का दखल तस्वीर भी है या नहीं, क्योंकि बहुत जगह है। तो मेरे ख्याल कुरान की तस्वीर में भी राय का दखल, अहादीस की तस्वीर में भी राय का दखल, उसके सही नहीं होने में भी राय का दखल, उसके आकार में भी राय का दखल, अगर वो मुताल अहादीस है तो उनके इतार में भी राय का दखल। तो फिर तो इस गलाजत में जितना लगा जिसको तुम गलाजत कहते हो और हम भी इसको गलाजत ही कहते, क्यों वो की राय जो दलील शरी है वो गिराज बड़ी, गैर मुल्क की राय गिराज पर गंदगी है। ये नहीं कि जी उस राय को कहते हो सही तो इसको क्यों राय सही नहीं कहते। देखो दूध बकरी का भी है खिजीनी का भी है, लेकिन इसकी राय खिजीनी का दूध है और आईना अरबा की राय बकरी का दूध है, क्योंकि पूरी उम्र का इल्म है कि वो अहले इतिहाद है और फन के वह है और ये आज कुछ कहते हैं बदल देता। कितने आदमी इससे कर चुके अभी देता है ये मेरे ख्याल इसलिए आकर इस फिक्र आपका जो फितना बना ये इसने फितना डाला। ये कहते हैं कि जो मसूद को नहीं मानता उनकी दिमाग दिमाग नहीं है, उनसे हमारा निकाह नहीं होता, वो जो नाम उनके हैं वो सारे को भैया शुरू किया मैंने। तो मैंने कहा कि अंदाजा लगाए कि जब इसने आकर सारे मुसलमानों को कागज दिया है, किसी को मुसलमान ने दिया है कागज को, तो इसलिए देखो नाम एक तारक के लिए होता ना, ये भी एक बार देख दिया अच्छी तरह समझे। अहले हदीस और अहले कुरान एक इल्मी तबके का नाम था पहले, जो हाफिज था वो अहले कुरान कहलाता था, जो हाफिज नहीं था वो अहले कुरान भी कहलाता था, लेकिन मुसलमान वो भी था मुसलमान वो भी था। इस तरह अहले हदीस जो हदीस के माने में हदीस का माने होता था, जो हदीस है उसको लोग अहले हदीस कहते थे, जैसे आपके आज का लफ्ज शैकुल हदीस है, जो हदीस पढ़ा दो उसका भी शैकुल हदीस कहते हैं ना, उसके बेटे को भी शैकुल हदीस कहते हैं, उसकी बीवी को भी शैकुल हदीस कहते हैं, क्योंकि ये निर्णय तरीके के दौरे। हाँ मुसलमान सब थे, लेकिन जब एक फिरके का नाम है रिश्ता लिया गया फिरके का नाम, तो कितना बड़ा नुकसान हुआ, एक मुश्किल जहर बन गया कि भी हदीस को मानने वाले भी मुसलमान है न मानने वाले भी मुसलमान। पहले सर इर्मी करके करो वो तो था कि जो हदीस है वो फन का बाहर है, ये फन का बाहर नहीं है, मुसलमान वो भी है मुसलमान ये भी है। पहले अहले हदीस एक मुसलमान इर्मी करके का नाम था, जैसे और समझे धातु एक फन, हम धातु के बेटे का नाम नहीं कहते, सूदी के बेटे को सूदी कहते, क्योंकि ये बड़ी फिरके का दौर है, ये अनपढ़ और पढ़े लिखे सब पढ़ाता है, और वो जो नाम होता है
अब डॉक्टर जब तक उसका बेटा डॉक्टर न बने, उसकी बीवी भी लेडी डॉक्टर हो तो डॉक्टर कहेंगे, अगर नहीं पड़े तो उसको डॉक्टर नहीं कहेंगे। इसी तरह अहले हदीस जी का जो फर्ज का बाहर है सुनने को याद रहता है, रावियों का सारा आता पता याद है उसका। लेकिन आज जिस तरह हाफिज का लफ्ज बदनाम हो गया ना, जो अंदर आता कहते हैं हाफिज आ गया, उसको दिख भी नहीं याद रहो कहते हाफिज आ गया, हाफिज आ गए। इसी तरह और जिसको एक हदीस की संद याद नहीं, हदीस की तारीख भी याद नहीं, यार हदीस तो देखो, जब तक उर्मी तबके का डर था तो यही सवाल था ना कि ये भी हदीस है, इस लगता है हदीस का है यही मुसलमान, लेकिन ये नहीं लगता। लेकिन जब ये फिरके का नाम बना तो इसका कितना बड़ा नुकसान हुआ कि अगर उनसे पूछते कि ये मुसलमान है तो कहते हैं मुसलमान है, तो देखो कितना नुकसान हुआ कि एक नई तकसीब पैदा हो गई जो पहले 1300 साल नहीं थी, कि हदीस के मानने वाला भी मुसलमान है और इनकार करने वाला भी मुसलमान है। बड़े भाई ने और तरक्की की, उन्होंने फिरके का नाम कुरान रख लिया। तो इस्लाम में सही है ये तसव्वुर का कि कुरान के मानने वाले मुसलमान है और कुरान का इनकार करके भी लोग मुसलमान रह सकते हैं। तो देखो ये कितने बड़े बड़े नुकसान आते। अब मसूदी फिरके ने जो न किसी को सलाम करे, न किसी के बीमार को सही करे, सबको काबिल गए, उसने अपना गाँव ला दिया मुझे। अब यहाँ ये 11 लोग, वहां लोग बेचारे मुस्लिम का लफ्ज कहने से डरते, अगर हमने कहा तो लफ्ज ये है तो लोग हमारा भी जनाजा नहीं करेंगे, सब डर देंगे। तो देखो लफ्ज मुस्लिम को इनके कैसे बदनाम कर दिया कि ऐसे लोगों के लिए इस्तेमाल होना जिनको दीन की सिरे से ताई ही नहीं आती, हदीस की सिरे से ताई भी सही नहीं जानते, और उन्होंने अपना दौर मुस्लिम रख लिया। तो ये दौर ऐसी है जैसे जाए लोग रख लेते हैं, बुतों के नाम रख लेते हैं, इसका इस्लाम के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं। जो सबको काफिर कहता है, हदीस पाक में आता है कि एक मुसलमान को काफिर कहने वाला भी काफिर रहता है, क्योंकि वो कुफर जाता है, अगर वो काफिर हो तो ठीक है, अगर बातों से चला जाता है ये नहीं आता। हम कादियानियों के बुजुर्ग तौर में यही ज्ञान किया करते हैं कि जहां वजह कुफर उसका दावा जरूरत है, इनकार खबरी जरूरत है, तो हीरे अंबिया है, वहां एक तकफीर दूसरे वीर में गुस्से हो जाए कि उसने अपने दादे वाले को सबको काफिर कहा। इसी तरीके से इसने भी अपने गांव मानने वालों को सबको गाय मुसलिम कहा। अजीब लतीफा बना वहां सऊदिया में, किसी ने हजार में दरखास्त दे दी इनके बारे में कि यहाँ एक फिरका ऐसा है जो सारे हजरियों को भी गाय मुसलिम कहता है, साथियों को भी, हजरियों को भी, ये भी उन्हें अदालत में जाने बुला लिया। अकाली साहब ने यहाँ कौन है मुस्लिम, यहाँ भी मुस्लिम, ये खुश होगा कि चार हमारे साथी है। हमलियों के बारे में आप जाते गैर मुस्लिम, शादियों के बारे में गैर मुस्लिम, जज ने पैदा हुआ कि गुफ्तार निकाले गए, सऊदी नारायण जैन कोई ठाकुर नहीं,